हेलो दोस्तों। आज हम लेके आए हैं नूडल्स का पैकेट। जो कि देखिए दोस्तों, कुछ लोग क्या गलती कर देते हैं, इसको चाकू से फाड़ने की कोशिश करते हैं, जो कि ये खुल नहीं पाता है। कुछ लोग क्या गलती कर देते हैं, इसको तार समझकर इसको प्लास से खोलने की कोशिश करते हैं, जो कि इससे भी नहीं खुल पाता है। और कुछ लोग क्या गलती करते थे, इसको पेन से मारने की कोशिश करते हैं, इसकी हवा निकल जाए। लेकिन नहीं दोस्तों, अपन को ऐसा कुछ नहीं करना है। अपन को कुछ एक कैंची की मदद से खोल लेना है, जो कि हम इजी तरीके से नूडल्स का आनंद ले सके भरपूर। देखिए दोस्तों, हम नूडल्स अब ट्राई करते हैं।